नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर आकाश मारवा होम्योपैथिक प्रैक्टिशनर दिल्ली में प्रैक्टिस करता हूं और आप सबका स्वागत करता हूं। आजकल दिल्ली में देखा जा रहा है कि पॉल्यूशन लेवल बहुत हाई है, जिसको हम चाह के भी नहीं रोक पा रहे, जिसके बहुत सारे कारण हैं। इस पॉल्यूशन लेवल में हमने अक्सर देखा है मरीज़ आते हैं जिनको सांस की बहुत दिक्कत रहती है। सांस लेने में दिक्कत आती है, छाती में थोड़ी सी जकड़न रहती है, खांसी लगी रहती है, गले में खराश होती है, छींकें आती हैं, आंखों में से पानी आता है, फ्लू लाइक सिम्टम्स रहते हैं उनको। बहुत दवाइयाँ लेने के बाद भी उन लोगों के सिम्टम्स में आराम नहीं आता, सुधार नहीं आता। इसमें हमने देखा है अपनी प्रैक्टिस में एडल कंपनी, एडल मार्क जर्मन की कंपनी है, उसके ये दो प्रोडक्ट्स आते हैं, एडल नंबर 7 और एडल 23। जो भी मरीज़ जिनको साइनस जैसे सिम्टम रहते हों, नाक बहता रहता हो, रेशा बहुत ज़्यादा आता हो, सांस लेने में दिक्कत होती हो, नाक बंद रहता हो, या नाक से संबंधित कोई भी अदर प्रॉब्लम्स रहती हैं, जिनको खांसी रहती हो, ब्रोंकाइटिस होता हो, रेशा नहीं जाता, सफ़ेद रंग का रेशा होता है, पीले रंग का रेशा है, जब भी खाना खाते हैं तो गले में खराश रहती है, फ्लू लाइक सिम्टम्स रहते हैं, लो ग्रेड फीवर रहता है, आप इन दोनों प्रोडक्ट्स के एडल 7, एडल 23 15 से 20 ड्रॉप थोड़े से पानी में दिन में 3 बार तक इसको ले सकते हैं। इसका कोई नुकसान नहीं है, रेगुलर बेसिस में आप ले सकते हैं। दोस्तों, आजकल देखा गया है कि बच्चों में ये समस्या बहुत आम है, खांसी होना, बार बार खांसते खांसते उल्टी आ जाना। उस केस में हम ये एडल जर्मन के जो प्रोडक्ट्स हैं, एडल नंबर 7, इसको हम थोड़े से पानी में बच्चों के लिए 10 बूंदे आधे कप पानी में दिन में 2 या 3 बार तक ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, बिना किसी नुकसान के, बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के हम इसको रेगुलर बेसिस में ले सकते हैं। अगर इसके बाद भी आपको कोई परेशानी रहती है, सिम्टम में सुधार नहीं मिलता है, तो हमें नीचे दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं या हमें मेल कर सकते हैं। धन्यवाद।